Hello friends, this is Anu and I am going to show you how can you reduce your background noise while recording your video on PC with OBS Studio। आपको कोई भी अलग से एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। OBS स्टूडियो के पास में इतना सारा फीचर है इसमें कि अगर आप एक्सप्लोर करेंगे ना तो करते रह जाएंगे और बहुत किसी भी अलग से एक्सटर्नल एप्लीकेशन का ज़रूरत नहीं होगा किसी भी चीज़ के लिए। तो जैसे कि आपके बैकग्राउंड में बहुत सारा नॉइज होता है और अभी भी मेरे बगल में बहुत सारे नॉइज हो रहे हैं, ठीक है, और मेरे रूम में इको भी है, ठीक है। लेकिन OBS स्टूडियो में मैं यहाँ पे अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, OBS स्टूडियो से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे चुप होने के बाद माइक एंड ऑक्शन में ये जीरो हो जा रहा है पूरा मेरा साउंड, यानी कि बैकग्राउंड नॉइज बिल्कुल भी नहीं आ रहा। तो ये कैसे पॉसिबल है मैं आपको बताऊंगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल पे ऑल पे करके सेट कर लीजिए ताकि जितने नए वीडियोस आएंगे उसके अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। सबसे पहले आपको करना क्या है, आप माइक एंड ऑक्स पे डबल क्लिक करना है, सॉरी राइट क्लिक करना है और यहाँ पे फिल्टर्स पे आ जाना है। फिल्टर्स पे आने के बाद में आपको यहाँ से ये ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा, नॉइज एंड सप्रेशन, नॉइज सप्रेशन एंड नॉइज गेट, ये दोनों को आपको इनेबल कर लेना है। कैसे ऐड होगा मैं बता रहा हूँ। यहाँ से प्लस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा नॉइज सप्रेशन का, इसको ऐड कर लेना है और फिर दूसरे बार में नॉइज गेट को इनेबल कर लेना है, यहाँ पे ऐड कर लेना है। उसके बाद इसमें दूसरा कुछ भी छेड़छाड़ इसमें कुछ भी नहीं करना है आपको, ठीक है। और इसको आप सिंपली क्लोज कर देंगे। यहाँ पे दूसरा कोई भी ऑडियो मिक्सर आपको ऐड नहीं करना है, जैसे कि आप कर लेते हो विजुअल स्टूडियो में कि अलग से कोई इनपुट का आप ऐड कर लेते हैं, तो ऐड करने की जरूरत नहीं है। विजुअल स्टूडियो में बस दो ही ऑडियो मिक्सर होना चाहिए, एक डेस्कटॉप ऑडियो एंड दूसरा एक माइक का जो एक्सटर्नल साउंड आता है वो, ठीक है। आप इतना करेंगे और आपका खत्म हो गया, ठीक है। कोई भी टेंशन नहीं है और आप रिकॉर्ड आसानी से कर सकते हैं। बैकग्राउंड में कोई भी नॉइज नहीं आने वाला है। विजुअल स्टूडियो आप यूज़ कीजिए, VN मीडिया एडिटर ग्राफिक्स कार्ड का कोई ज़रूरत नहीं है। OBS स्टूडियो के पास ना बहुत सारे ऐसे कलेक्शन है। अगर OBS स्टूडियो के और सारे हैक्स जानने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल को ऑल पे करके सेट कर लीजिए ताकि जितने भी और जैसे टेक वीडियोज आएंगे आपको उससे हेल्प मिलता रहेगा और उसका वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद एंड आई होप you will enjoy this hack.